बारिश हो रही थी। डकी अकेला नदी के किनारे खेल रहा था। चारों तरफ ठंडी हवा और शांत माहौल था। खेलते खेलते डकी एक पुराने लकड़ी के पुल पर चढ़ गया। पुल गीला था और फिसलन भरा भी, लेकिन डकी को इसका अंदाजा नहीं था। अचानक पुल हिलने लगा। लकड़ी टूटने जैसी आवाज आने लगी। डकी बीच में फंस गया और डर गया। दूर खड़ा बनी ये सब देख रहा था। वो बिना सोचे बारिश में तेजी से डकी की तरफ दौड़ पड़ा। आखिरकार बनी ने डकी को पकड़ लिया और उसे सुरक्षित बाहर ले आया। डकी ने उसे गले लगा लिया। बारिश के बीच उनकी दोस्ती और भी मजबूत हो गई और डकी समझ गया, सच्चा दोस्त वही होता है जो हर मुश्किल में साथ दे।